हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। मैं प्रदीप कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल इजी से एजुकेशन में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फिजिक्स के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है साउंड, ध्वनि। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। आपको ध्वनि से जुड़ी हुई सारे प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में देने की कोशिश की गई है। मतलब कि किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में अगर आपसे ध्वनि से रिलेटेड कोई भी प्रश्न पूछता है तो आप उसका जवाब आसानी से दे पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले ये जान लेते हैं कि साउंड होता क्या है, ध्वनि होती क्या है। जब भी कोई भी दो वस्तु आपस में टकराती है या फिर कंपन यानी कि वाइब्रेट करती है तो उसमें से एक प्रकार की तरंग निकलती है और उस तरंग का नाम है अनुदैर्ध्य तरंग। ये तरंग हमारे कानों में आकर संवेदनाएं उत्पन्न करती है जिसके चलते हम उसको सुन पाते हैं। बस साउंड यही होती है। मतलब कि साउंड जो होता है एक प्रकार का तरंग होता है जो अनुदैर्ध्य तरंग होता है। एक चीज मैं आपको और बताऊं फ्रेंड कि साउंड को चलने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। जैसे मान लीजिए कि अगर कोई बोलते कोई दो वस्तु टकराती है, जैसा कि मैंने बताया परिभाषा में, तो उससे टकराने के बाद जो कंपन जो वाइब्रेट होता है उसके बाद जो तरंग निकलती है हमारे कानों तक आती है, तो उसको आने के लिए एक माध्यम की जरूरत है जो माध्यम वो हवा बनता है। मतलब कि ध्वनि साउंड को चलने के लिए एक न एक माध्यम की आवश्यकता पड़ेगी ही। जैसे मैं आपको एक और उदाहरण दूं कि मान लीजिए कि आपसे कोई इंसान कुछ बोलता है तो आप उसको सुनते हैं, तो उसकी मुंह से जो आवाज़ निकलती है ना, तो आवाज़ हवा के माध्यम से आपके कानों तक आती है। तो बात यही है कि ध्वनि को चलने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। अब बात कर लेते हैं कि मनुष्य जो है उसकी सुनने की क्षमता की सीमा क्या है। अगर कोई ध्वनि यानी कोई ध्वनि जो भी कहीं से निकलती है तो उसकी आवृत्ति अगर 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में रहेगा तो ही मनुष्य उस साउंड को सुन सकता है। इसको ध्यान से देखेंगे कि मनुष्य की श्रवण क्षमता मतलब सुनने की क्षमता होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच अगर रहता है ध्वनि की आवृत्ति तो ही वह सुन पाती है। इसको हम लोग बोलेंगे श्रव्य ध्वनि। श्रव्य ध्वनि ये पहले प्रकार के। दूसरे प्रकार की ध्वनि की अगर बात करें कि जिसकी आवृत्ति अगर 20 हर्ट्ज से नीचे होती है, बात समझेंगे कि जिस साउंड की आवृत्ति अगर 20 हर्ट्ज से नीचे होती है तो वो साउंड को मनुष्य नहीं सुन सकता है। उस साउंड को, उस ध्वनि को सिर्फ और सिर्फ हाथी, व्हेल मछली या फिर कुछ समुद्री जानवर ही उसको सही से सुन पाते हैं। मनुष्य की सुनने की क्षमता इसमें नहीं है। इसका हम लोगों ने नाम दे रखा है अश्रव्य, अश्रव्य ध्वनि। ठीक है। अब बात करते हैं तीसरे टाइप की होता है, अगर किसी भी निकली हुई ध्वनि की आवृत्ति जो होती है अगर 20,000 से ऊपर होती है तो भी मनुष्य को यह ध्वनि नहीं सुनाई देगी। जैसा कि मैंने पहले बताया कि मनुष्य 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच की ही ध्वनि को ही सुन पाता है। लेकिन यहाँ पे 3 नंबर जो बात करेंगे वो 20,000 हर्ट्ज से अगर ऊपर उसकी आवृत्ति हुई तो मनुष्य इस साउंड को भी नहीं सुन पाएगा। इस साउंड को सुनने के लिए जितने जानवर होते हैं, चिड़िया होती हैं, वही सब सुन पाते हैं। आप लोगों ने प्रायः देखा होगा कि जब भी प्रकृति में कुछ भी अप्रिय घटनाएं घटने वाली होती हैं, भूकंप, सुनामी जो भी आने वाली होती है, तो वो चीज़ की आवृत्ति मतलब जो अगर दूर कहीं घट रही है उसकी आवृत्ति जो होती है वो 20,000 हर्ट्ज से काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसके चलते हम लोग तो नहीं सुन पाते हैं लेकिन ये चिड़िया जानवर सुन लेते हैं, जिसके चलते आपके यहाँ वो कुछ इंडिकेशन देने लगते हैं। यानी देखिएगा जब भी भूकंप या कुछ आने वाला होता है तो कुत्ते दौड़ना शुरू कर देते हैं, पंछी इधर उधर भागना शुरू कर देती है, क्योंकि वे लोग इस आवाज़ को सुन सकते हैं और वे लोग अपनी भाषा में मनुष्य जाति के लोगों को ये बताने की भी कोशिश करते हैं कि कुछ अप्रिय घटना घटने वाली है, आप लोग भी सतर्क हो जाए। लेकिन हम लोगों को उनकी भाषा समझ में नहीं आती है। इस ध्वनि का हम लोगों ने नाम दिया है पराश्रव्य ध्वनि। पराश्रव्य ध्वनि। आइए अब चर्चा कर लेते हैं कि अगर वायु में ध्वनि की चाल मतलब वायु में अगर ध्वनि चल रही है, साउंड चल रही है, तो उस पे दाब, ताप और आर्द्रता का क्या प्रभाव पड़ेगा। मतलब कि अगर हवा की ताप बढ़ा देंगे तो क्या ध्वनि पे क्या स्थिति होगी, ताप यानी टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो क्या स्थिति होगी, आर्द्रता बढ़ा देंगे हवा की तो क्या स्थिति होगी।
दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अगर हवा के टेम्परेचर में कोई फ़र्क नहीं है, मतलब कि हवा में जो भी टेम्परेचर है ना, तो मतलब जो भी है फिक्स है, तो उस पर दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन शर्त यह होना चाहिए कि हवा का जो टेम्परेचर है वो नियत यानी कि फिक्स रहना चाहिए, तो उस पर कोई परिवर्तन हवा में ध्वनि की चाल में कोई परिवर्तन नहीं होगा अगर टेम्परेचर फिक्स है। तो बात कर लेते हैं 2 नंबर की, अगर वायु के ताप में परिवर्तन होता है तो क्या होता है। जैसे जैसे वायु का तापमान हम लोग बढ़ाते जाएंगे, ध्वनि की चाल में भी मतलब परिवर्तन होते जाएगा। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है कि अगर वायु का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया जाए तो जो ध्वनि की स्पीड होगी ना वो 0.61 मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगी, मतलब कि ये 1 डिग्री सेल्सियस के ऊपर इतना बढ़ता चला जाएगा। अब बात कर लेते हैं आर्द्रता की। तो आर्द्र वायु में ध्वनि की चाल शुष्क वायु में ध्वनि की चाल से अधिक होती है। मैं आपको एक और फैक्ट बताता हूं कि जब ध्वनि की चाल और हवा की चाल दोनों एक साथ हो, मतलब एक ही दिशा में होगा, तो हवा भी पूरब दिशा में बह रही है मान लीजिए, और आप जो बोल रहे हैं वो भी पूरब दिशा में ही जा रहा है, तो उसमें ध्वनि की चाल जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात कर लेते हैं कि किस माध्यम में वायु की साउंड की चाल कितनी होती है। अगर बात करें तो शुष्क वायु में जो शुष्क वायु होता है उसमें ध्वनि की चाल होता है 332 मीटर प्रति सेकेंड। भाप की बात की जाए तो भाप में ध्वनि की चाल होती है 405 मीटर प्रति सेकेंड। उसके बाद हाइड्रोजन में हो जाएगा 1269 मीटर प्रति सेकेंड, कार्बन डाइऑक्साइड में 260 मीटर प्रति सेकेंड, जल में 1450 मीटर प्रति सेकेंड, कांच में 5640 मीटर प्रति सेकेंड, एल्युमिनियम में 6420 मीटर प्रति सेकेंड और लोहा में 5100 मीटर प्रति सेकेंड। ये इतने सारे आपको याद करने होंगे, लेकिन मैं इसमें से कुछ पे टिक आउट कर रहा हूं जिसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। कुछ मैं टिक कर रहा हूं उसी में से जो आपके प्रतियोगिता परीक्षा में ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे आपको याद रखना होगा, पहला ये शुष्क वायु वाला याद रखना होगा, उसके बाद आपको याद रखना होगा हाइड्रोजन, उसके बाद जल, कांच। ये 4 चीज़ें आप याद रखेंगे तो इन 4 चीज़ों में से ही किसी एक पे किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछता है। तो आप सबको भले ही याद ना रखें, लेकिन जिस ये 4 पे मैंने टिक आउट किया है इसको आप जरूर याद रखें, आप इसे अपने कॉपी में नोट कर लें। अब बात कर लेते हैं ध्वनि के अंतर्गत तारत्व, पिच। ये क्या होता है कि ये ध्वनि साउंड का वह लक्षण होता है जिसके चलते किसी भी इंसान का आवाज़ मोटा या पतला होता है, यूं कह ले सुरीला होता है। जिस इंसान का पिच जितना ज़्यादा होगा, जिसकी तरत्व जितनी ज़्यादा होगी, उसका आवाज़ उतना ही मीठा और सुरीला होगा, और जिस इंसान का तरत्व यानी कि पिच जितना कम होगा उस इंसान का आवाज़ उतना ही मोटा और भारी होगा। दोस्तों स्त्रियों की जो पिच होती है, तरत्व होती है, वो पुरुषों के तरत्व यानी पिच के मुकाबले ज़्यादा होती है, इसलिए महिलाओं की आवाज़ जो होती है थोड़ी क्या बहुत मीठी होती है। आपने प्रायः बहुत से ऐसे महिलाओं को देखा होगा कि जिनकी आवाज़ थोड़ा बहुत मर्दों जैसे होते हैं, तो ये समझ जाएं कि उनके अंदर जो पिच है, तरत्व है, वो बहुत कम है। और बहुत सारे मर्द जो हैं उनकी आवाज़ थोड़ी सी लड़कियों जैसी होती है, तो यानी कि उनकी आवाज़ में जो पिच है, तरत्व है, वो ज़्यादा है। इसमें एक और पॉइंट है प्रबलता यानी कि लाउडनेस। तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि ये प्रबलता ध्वनि यानी साउंड का वो लक्षण या गुण होता है जिसके चलते हमारे कानों को कोई ध्वनि ज़्यादा या कम सुनाई देती है। मतलब जिस ध्वनि का आयाम ज़्यादा होगा, जिस साउंड का आयाम ज़्यादा होगा, वो हमारे कानों तक बहुत तेज़ सुनाई देगी, और जिसका आयाम कम होगा हमारे कानों को कम सुनाई देगी। तो इसे ही हम लोग बोलते हैं प्रबलता। अब बात कर लेते हैं ध्वनि की परावर्तन। ये क्या होता है कि ध्वनि जिस माध्यम से आती है, किसी भी परावर्तक सतह से टकराने के बाद पुनः वो उसी माध्यम में लौट जाती है, उसे ध्वनि का परावर्तन कहते हैं, यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड बोलते हैं। इसका मैं उदाहरण आपको देता हूं कि जैसे आप कभी सिनेमा हॉल में जाते होंगे तो आपने देखा होगा कि सिनेमा हॉल के चारों बगल लकड़ी के कुछ खांचे वक्र आकार के बनाए गए होते हैं, ताकि जो पर्दे के पीछे से या फिर कहीं से उस हॉल में आवाज़ आए, जो डायलॉग आपको सुनाई दे, वो टकरा कर पुनः आपके कानों तक जाए। अब बात कर लेते हैं प्रतिध्वनि यानी कि इको की बात। तो ये क्या होता है कि ये भी एक तरह का ध्वनि का परावर्तन ही होता है। इसमें क्या होता है कि जो बोलने वाला होता है और जो सुनने वाला होता है, उन दोनों के बीच में
लगभग 17.2 मीटर की दूरी होनी चाहिए, तब जाके एक इको का साउंड सुनने वाले को और अच्छा से सुनाई देगा, उनको सुनने में मजा आएगा। इस ध्वनि का प्रभाव किसी भी मनुष्य के कान पर 1/10 सेकेंड तक रहता है। 1/10 सेकेंड तक रहता है। मतलब कि जब भी इको का कोई साउंड हम सुनते हैं तो उसका प्रभाव हमारे कानों में 1/10 सेकेंड तक रहता है। इस पॉइंट को नोट कर लेंगे, ये प्राय परीक्षाओं में पूछा गया है। मैं आपको एक और इसकी उदाहरण देता हूं कि जो चमगादड़ होते हैं वो प्रतिध्वनि का ही उपयोग करके उड़ते हैं। जब वे उड़ते हैं तो उनके मुंह से पराश्रव्य तरंग निकलती है। कौन सी तरंगे? पराश्रव्य तरंगे निकलती रहती हैं, जिसके चलते वे अपने रास्ते में किसी चीज से टकराते नहीं है, कभी कभी भूल से टकरा भी जाते हैं और वो अपने रास्ता बनाते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई चमगादड़ उड़ रहा है, उसे अपने मुंह से पराश्रव्य तरंग निकाल रहा है। अगर वो तरंग किसी चीज से टकरा के फिर वापस उसके पास आता है तो ये चमगादड़ समझ जाता है कि आगे जो रास्ता है वो ब्लॉक है और वो चमगादड़ अपना रास्ता दूसरी तरफ से लेकर चला जाता है। अगर उसकी आवाज़ टकरा के वापस नहीं आती है तो मतलब इधर रास्ता खाली है, चमगादड़ जो है वो उड़ के जा सकता है। देखिए, जब भी हम लोग दिन को कोई आवाज़ सुनते हैं तो हमको कम सुनाई देती है रात की अपेक्षा। होता क्या है कि दिन का जो मौसम होता है वो गर्मी होता है, मतलब गर्मी एक माध्यम हुआ तो उसमें ध्वनि की चाल जो होती है कुछ और ही होगी। लेकिन जब दिन से ये रात में जाती है तो रात का मौसम, जो रात की जो समय होती है वो काफ़ी ठंडी होती है। तो यहाँ पे दो माध्यम हो रहा है, एक गर्म और दूसरा ठंडा। तो ध्वनि जब गर्म से ठंडा में आ रही है ना तो ध्वनि का पथ थोड़ा सा विचलित हो जाता है। ठीक है, यही रीज़न है कि ध्वनि जो है वो रात को ज़्यादा सुनाई देती है दिन की अपेक्षा, क्योंकि ध्वनि रात में आर्द्र हवा में जो चलती है वो काफ़ी तेज गति से चलती है। देख सकते हैं कि अनुरण क्या है, मतलब कि रिवर्बरेशन क्या होता है। कि जब भी आप किसी हॉल में मान लीजिए बैठे हैं, अगर हॉल में जो भी साउंड आ रही है उस साउंड को अगर एकाएक बंद कर दिया जाए तो भी आपके कानों तक वो कुछ समय तक साउंड का असर रहता है। वो इसलिए रहता है क्योंकि साउंड का परावर्तन होता है, मतलब साउंड टकरा के अभी बाहर निकल नहीं पा रहा है, पूरा हॉल तो चारों बगल से बंद है, तो आपके कानों में वो थोड़ा देरी तक उसका असर रहता है। ऐसा आपने महसूस किया होगा। समझ लेते हैं कि ध्वनि का विवर्तन यानी कि डिफ्रैक्शन ऑफ साउंड क्या होता है। कि जब भी ध्वनि सीधी चलती है तो कोई मतलब ध्वनि के रास्ता में, साउंड के रास्ते में कोई ऐसी बाधा जो ध्वनि को रोकती है तो ध्वनि वहीं से टकराने के बाद मुड़ के निकल जाती है। इसे ही बोलते हैं ध्वनि का विवर्तन या फिर डिफ्रैक्शन ऑफ साउंड। इससे क्या होता है कि आपने, इसका मैं एक उदाहरण दूं आपको, कि जैसे आप किसी एक कमरे में बैठे हुए हैं और किसी और को बुला रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, तो आपके जब भी आपके मुंह से आवाज़ निकलेगी ना तो वो आवाज़ खिड़की से बाहर होकर, मतलब कहीं चारों बगल निकलेगी और चारों बगल टकराकर जहां से निकलने का उसे रास्ता मिलेगा वहां से वो निकलकर थोड़ी मुड़कर मतलब आपकी खिड़की से बाहर जाती है। ये होता है आपका ध्वनि का विवर्तन या डिफ्रैक्शन ऑफ साउंड के चलते। बात कर लेते हैं डॉपलर प्रभाव क्या है। ये डॉपलर प्रभाव की खोज 1842 में हुई थी। इसमें क्या होता है मैं आपको बताऊं कि जब भी कोई साउंड बोलने वाले या फिर निकलने वाले या सुनने वाले के बीच में अपेक्षित गति करती है तो जो साउंड की वास्तविक आयाम आवृत्ति होती है वो वास्तविक आवृत्ति से कुछ अलग सुनने वालों को आवृत्ति सुनाई देती है। अभी मैं इसका एक उदाहरण दूंगा तो आप समझ जाइएगा। जैसे आप किसी रेलवे स्टेशन पे खड़े हैं, ट्रेन दूर से आ रही है तो वहां पे ट्रेन से जो आवाज निकली उसकी आवृत्ति कुछ और होगी और आपके कानों तक जो आवाज आ रही है इसकी आवृत्ति कुछ और है, मतलब उसकी आवृत्ति ज्यादा होगी और इसकी आवृत्ति थोड़ी कम होगी। ट्रेन जैसे जैसे आपके सामने आते जाता है उस आवाज की आवृत्ति जो है वो आपके कान पे ज्यादा होते जाती है। फिर ट्रेन आपको पार कर देता है, स्टेशन को पार कर देता है, फिर मतलब ज़्यादा साउंड से वो धीरे धीरे कम होते चला जाता है। यही डॉपलर, यही प्रभाव को बताएं और इसी का नाम दिया गया डॉपलर प्रभाव। इसके मैं एक और उदाहरण देता हूं कि जब हवाई जहाज आसमान में उड़ रहा होता है और नीचे हम लोग हवाई जहाज की जो उड़ने की आवाज़ सुनाई देती है उसकी अपेक्षित जो, मतलब उसकी जो निकलने वाली वहाँ की जो वास्तविक साउंड है वो वास्तविक साउंड से कुछ हमें अलग आयाम वाली साउंड सुनाई देती है। यही होता है डॉपलर प्रभाव।
तो दोस्तों कैसी लगी हमारी ये वीडियो? अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं किसी ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।